तेज धूप में राजा अपनी शाही पोशाक में चमकते हुए सवारी करते हैं, क्योंकि वह अपने राज्य की सीमा पर नजर डालते हैं। उसके पीछे उसके वफादार सैनिक चलते हैं। उनकी उपस्थिति उसकी शक्ति की एक स्पष्ट याद दिलाती है। सड़क के किनारे एक थका हुआ अजनबी बैठा है। उसकी थकावट भरी मुद्रा में उसकी भूख स्पष्ट है। पक्षियों की जीवंत चहचहाहट हवा में भर जाती है, जो अजनबी के मौन दुख के बिल्कुल विपरीत है। हलचल भरे शिविर के बीच राजा थके हुए अजनबी का मार्गदर्शन करता है। उसकी मुद्रा में राहत का एक मौन वादा है। राजा के भोजन और पानी देने पर दयालुता प्रकट होती है। अजनबी की थकी हुई आंखों में आशा की एक किरण चमक उठती है। अजनबी प्रस्ताव स्वीकार करता है। उसकी थकी हुई आंखें कठिनाई के बीच कृतज्ञता दर्शाती हैं। कच्ची भेद्यता के एक क्षण में अजनबी अपना अतीत बताता है। मैं कभी खुद एक राजा था, लेकिन मैं युद्ध में हार गया था और मेरा राज्य छीन लिया गया था। राजा ध्यान से सुनते हैं। उनकी सहानुभूति एक मौन आश्वासन है, जो अपनी शाही पहचान बताए बिना समर्थन प्रदान करती है। राजा की आंखों में समझदारी और करुणा झलकती है। भाग्य से छुई हुई दो आत्माओं के बीच एक मौन बंधन बन रहा है। राज्य सीमा पर एक अजनबी हार्दिक आभार व्यक्त करता है। राजा धीरे से मुस्कुराते हुए जवाब देता है, राजा होना सिर्फ सिंहासन पर बैठने के बारे में नहीं है, बल्कि करुणा और सेवा के बारे में है। अजनबी को यह जानकर आश्चर्य होता है कि जिस व्यक्ति ने उसकी मदद की, वह स्वयं एक महान राजा है। अजनबी राजा को नए सम्मान के साथ देखता है।